सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय शॉर्ट्स वीडियो अ डे इन माय लाइफ विथ फाउंडेशन स्टडी व्लॉग। सो सबसे पहले मुझे क्या क्या पढ़ना था, इको लॉ, वो सब मैंने बुक्स निकाल दी। देन सुबह मुझे भूख लगी थी तो मैंने ब्रेकफास्ट कर लिया अपना। एंड लॉ के 2-3 चैप्टर मुझे रिवाइज करने थे, बट 2-3 नहीं हुए, 2 ही हुए, तो मैंने वो रिवाइज किया। फिर इको के MCQ सॉल्व करने थे क्योंकि कल मेरा टेस्ट है, मतलब था, तो वही मैंने रिवाइज किया। डिमांड सप्लाई और प्रोडक्शन वाला था वो। एंड नोट्स बनाई थोड़ी, और या दैट्स इट। मिलते अगले वीडियो में, बाय।